अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि मोटरसाइकिल का इंजन किस तरह बनाया जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा, और हमारी वीडियो पसंद आ गई है तो लाइक शेयर लाजमी किया करें, इससे हमारा हौसला अफजाई होता है। और मज़ीद इस तरह अच्छी वीडियोस हासिल करने के लिए हमारे चैनल अशफाक को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाली तमाम अच्छी वीडियोस आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़।